हिचकी कभी ना कभी तो आपको आई होगी, पर क्या आपको इसके पीछे का साइंटिफिक रीजन पता है? हाँ हाँ, ये तो मुझे पता है। जब भी मैं ज्यादा जल्दी खा लेता हूँ तब ऐसा होता है। और जब मेरा दोस्त मुझे डरा देता है तब ये भाग भी जाता है। नहीं छोटू, सब लोग तेरे जैसे मोटे अक्ल वाले नहीं होते। हिचकी आने का साइंटिफिक रीजन ये है कि डायाफ्रागम का इरिटेशन। डायाफ्रागम एक पर्दा है जो लंग्स और स्टमक को डिवाइड करता है, पर कोई कारणों से इसका इरिटेशन हेतु आपका लंग्स को ज्यादा हवा की जरूरत होती है, इसीलिए ये ऐसा होता है। डॉक्टरों की माने तो कुछ समय तक अपना सांस बंद कर देने से ये अपने आप ठीक हो जाता है।